एक सब्ज जंगल में एक बड़ा मेहरबान हाथी रहता था। हर रोज वो छोटे जानवरों को एक वसी दरिया पार करने में मदद करता था। इसने आहिस्ता से खरगोशों, गुलहरियों और परिंदों को अपनी मजबूत पीठ पर उठाया। एक दिन जानवर दरिया पार करके खेलने के लिए भाग गए। वो शुक्रिया कहना भूल गए। हाथी थोड़ा सा उदास हुआ और खामोशी से दरिया के पास बैठ गया। जल्द ही जानवरों ने देखा कि वो मुस्कुरा नहीं रहा था। वो वापस आए और कहा, हमारी मदद करने के लिए आपका शुक्रिया। हाथी फिर मुस्कुराया और खुशी से उनकी मदद की। इस दिन से सबको मेहरबान अल्फाज कहना याद था। इखलाकी हमेशा शुक्रिया कहें।